पाकिस्तान में फरोख्त होने वाले खांसी के सिरप्स में जहरीला मवाद पाया गया है। बैनुल-अक़वामी कंपनी के नाम से अद्वियात का जाली खाम माल तैयार करने का इंकशाफ हुआ है। आलमी इदारा सेहत ने अद्वियात की जाली खाम माल की तहकीकाती रिपोर्ट जारी कर दी है। मजीद जानेंगे आज न्यूज़ के नुमाइंदा हुमा भट्ट से। जी हुमा, बताइए। जी बिल्कुल ऐसा ही है। ये आलमी इदारा सेहत की तरफ से नया अलर्ट जो है वो जारी किया गया है और उसके मुताबिक ये बताया गया है कि पाकिस्तान में बैनुल-अक़वामी कंपनी के नाम से अद्वियात का जाली खाम माल जो है वो तैयार किया जा रहा था, जो कि फरोख्त हो रहा था। आलमी इदारा सेहत का अलर्ट जो है उसका स्टैंडर्ड सामने आया है। पाकिस्तान में फरोख्त होने वाले खांसी के सिरप में जहरीला मवाद पाया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया है कि बैनुल-अक़वामी कंपनी ने खाम माल ना तैयार किया ना ही फरोख्त किया। और इसके साथ ही तहकीकाती रिपोर्ट ने यह भी बताया है कि पाकिस्तानी जो सिरप है उसमें बैनुल-अक़वामी कंपनी के खाम माल के इस्तेमाल का दावा किया गया है। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।